मैं च्युइंग गम हूँ, जितना खींचोगे उतना चिपकूंगा। बस थोड़ी आइस लगाओ, मैं ठंडा होकर खुद ब खुद कपड़ा छोड़ दूंगा। मैं खून हूँ, गर्म पानी मत डालना, मैं हमेशा के लिए चिपक जाऊंगा। बस ठंडा पानी और बेकिंग सोडा डालो और देखो मैं कैसे रफू चक्कर होता हूँ। मैं चाय हूँ, बड़ी ढीठ, बस थोड़ा नमक छिड़को, ये रंग सोख लेगा। अब ठंडा पानी और मैं चली। मैं पेन की इंक हूँ, बड़ी नखरेबाज, पानी मत डालना, मैं और फैलूंगी। बस सैनिटाइजर स्प्रे करो और देखो मैं कैसे छुमंतर होती हूँ।